साथियों, आज हम इस वीडियो में देखेंगे दो महत्वपूर्ण प्रश्न। ये दोनों महत्वपूर्ण प्रश्न रेलवे के एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। आज का पहला क्वेश्चन है, ताजमहल किसने बनवाया था? ऑप्शन ए अकबर, ऑप्शन बी है शाहजहां, ऑप्शन सी है बाबर, ऑप्शन डी है शेरशाह। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ताजमहल शाहजहां ने बनवाया था, इन्हें आप सभी को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कान्हा नेशनल पार्क किस राज्य में है? ऑप्शन ए है मध्य प्रदेश, ऑप्शन बी है गोवा, ऑप्शन सी है बिहार, ऑप्शन डी है असम। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। कान्हा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में, इन्हें आप सभी को याद रखना है।